हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज के न्यूज़पेपर में मुझे ये इम्पोर्टेंट एडिटोरियल दिखा, बिल्डिंग कंसेंसस। तो चलिए देखते हैं क्या है। इंडियाज़ बिग मूवमेंट एज होस्ट ऑफ G20 समिट विल अराइव दिस वीकेंड। एज द वर्ल्ड लीडर्स गैदर इन न्यू दिल्ली फॉर द मेन इवेंट, मार्केटिंग मार्केटिंग नहीं यार, मार्किंग द ईयर ऑफ इट्स प्रेसिडेंसी। द ग्रुप इज सीन एज अ मोर इगैलिटेरियन वर्जन ऑफ G7। तो G7 का मोर इगैलिटेरियन वर्जन है G20। क्यों? एज इट इंक्लूड्स लीडरशिप ऑफ डेवलपिंग वर्ल्ड वन एंड इज नाउ प्री एमिनेंट फोरम फॉर ग्लोबल इकोनॉमिक कोऑपरेशन टू। एट द स्टार्ट ऑफ द प्रेसिडेंसी लास्ट डिसम्बर, इट वॉज क्लियर दैट इंडिया वुड हैमस्ट्रंग बाय सेवरल इवेंट्स, द ग्लोबल इकोनॉमिक हेडविंड्स एग्जरबरेटेड बाय द COVID-19 पेंडेमिक मेंट अ चैलेंजिंग इन्वायरमेंट फॉर न्यू दिल्ली in ensuring that all countries are willing to contribute resources for imperatives such as climate financing and investment in health and poverty alleviation. The Ukraine conflicts and the sanctions under Russia were next, practically splitting the G20 down the middle. क्योंकि रशिया अगर छोड़ दे तो वो स्प्लिट तो हो गई ना, ये छोड़ दे या निकाल दे तो चलिए देखते हैं क्या है। This made forging a joint statement even last year difficult, but Indonesia President Joko Widodo was able to ensure a tenuous consensus by travelling to Moscow and Kyiv and enlisting India's support. India's presidency also came amidst continuing bilateral tension with China over its border moves. This has become the additional problem for India's G20 Sherpa team, as China has played spoiler at many a meeting. The government's decision to hold G20 summit 2 months earlier instead of in November, the practice has given more. Just a second. The practice has given more given officials less time to ensure that the leaders' declaration is ready. Some of the heavy lifting on building consensus will now be left to Prime Minister Narendra Modi to handle. देखते हैं मोदी जी क्या है, क्योंकि heavy lifting मोदी जी तो कर रहे हैं। In the face of such the value of GDP process have been valiant and also well thought. Mr. Modi made it clear from the beginning that India would not take sides in Ukraine conflict and instead focused on issues affecting the global south. Holding a summit of developing countries, putting issues of food, fertilizer and energy security, multilateral reform and global governance above geopolitical issue. तो ये चीज़ इंडिया पहले क्लियर कर चुका है कि जियोपॉलिटिकल इश्यूज से ऊपर हम लोग रखेंगे इन सारे चीज़ों को, फूड, फर्टिलाइज़र, एनर्जी सिक्योरिटी एंड मल्टीलेटरल रिफॉर्म एंड गुड ग्लोबल गवर्नेंस। गुड गवर्नेंस, जियोपॉलिटिकल इश्यूज दैट इज़ रशियन यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट, इससे ऊपर हम लोग इन सब चीज़ों को रखेंगे। इंडिया इवन होस्टेड अ वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ समिट। मिस्टर मोदी ऑल्सो चैम्पियन द इंडक्शन ऑफ African Union into G20, which will be feather in India's cap if it goes through. Internally, the Indian G20 presidency has been marked by a distinct effort to democratize the process of holding 220 meeting across 60 Indian cities, which through colossally expensive has ensured the showcasing of India's diversity. India's G20 moment is ready. Already memorable, but the days ahead will be crucial in cementing its legacy. That legacy hinges on ensuring a truce among its fractious member, जैसे जिनके बीच में लड़ाई है, दो that allow for a consensus over the vision of one earth, one family, one future in next few days. तो ये हमारा थीम भी है, वासुदेवम कुटुंबकम। तो चलिए देखते हैं इस आर्टिकल में हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्या होता है। सबसे इम्पोर्टेंट तो ये जानना है कि भाई चाइना अपने हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। इंडिया कोई भी अच्छा प्रपोजल रख रहा है तो चाइना उसको डिसगार्ड कर रहा है। एंड इंडिया अगर इस G20 में
अफ्रीकन यूनियन को एक मेंबरशिप मिल जाए तो इंडिया के लिए ये बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि ग्लोबल साउथ का जो वॉइस है ये इससे प्रूफ होता है कि इंडिया है, इंडिया सबको लेके साथ में चलता है, अकेले नहीं चलता है। थर्ड, हम लोग जियो पॉलिटिकल जो इश्यूज है उसके ऊपर हम लोग बहुत चीज़ों को रखते हैं, जैसे कि आपका एनर्जी हो गया, फाइनेंसिंग हो गया, फूड सिक्योरिटी हो गई, तो ये सारे चीज़ों को हम लोग जियो पॉलिटिकल इश्यूज से ऊपर रखते हैं। अब जियो पॉलिटिकल इश्यूज़ क्या है, रशिया एंड यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, एंड इंडियन कॉन्फ्लिक्ट विथ चाइना ओवर दी बॉर्डर। और एक और चीज़, चाइना ने जो रिसेंटली आपका स्टैंडर्ड मैप बनाया था उसको तो इंडिया ने काउंटर किया है आसियान समिट में, और उससे बहुत लोग परेशान हैं, चाइना अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है, तो उसमें हम क्या कर सकते हैं। आप देखिए, 220 मीटिंग हमारे हुई है 60 सिटीज़, इंडियन सिटीज़ में, और उसमें भी जो 2 मीटिंग हमारी हुई थी श्रीनगर में, मतलब जम्मू एंड कश्मीर में, और दूसरी जो मीटिंग हुई थी अरुणाचल प्रदेश में, चाइना ने उन दोनों को अटेंड नहीं किया है, क्योंकि चाइना का कहना है कि इंडिया का पार्ट नहीं है। क्या कहना है, चाइना बेवकूफ़ है, पता नहीं भाई ये क्या भांग वांग खा के आ जाते हैं, और इसमें तो कुछ इम्पोर्टेंट ऐसा नहीं है। हमने बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को हैंडल किया है, और इंडिया इन सब चीज़ों में पहले से अच्छा है कि कैसे चीज़ों को हैंडल कर सके, न्यूट्रलाइज कर सके थ्रेट को, एनर्जी सिक्योरिटी, फर्टिलाइज़र एंड मल्टीलेटरल रिफॉर्म एंड ग्लोबल गवर्नेंस, इसको हमने रखा है जियोपॉलिटिकल से ऊपर। तो बस इसमें यही है, अफ्रीकन यूनियन ऐड हो जाएगा तो इट विल बी अ फेदर इन इंडिया कैप, एंड हमने पहले ही इतने सिटीज़ में, जैसे 60 सिटीज़ में 220 मीटिंग्स करवा के इंडिया की डाइवर्सिटी बताई है कि भाई देखो इंडिया क्या है, क्योंकि कई बार बाहर जो न्यूज़ छपते हैं वो बहुत बायस्ड होते हैं और लोगों को पता नहीं है इंडिया है क्या, तो इसलिए ये करना ज़रूरी ताकि जितने भी कंट्रीज़ है G20 के उनको पता चले व्हाट इज़ इंडिया। अभी भी अच्छे तरीके से पता नहीं चला है, बट स्टिल ट्रेलर है, काफ़ी है, ट्रेलर बहुत अच्छा था। सो थैंक यू गाइज, वर्क हार्ड अपने लिए, अपने कंट्री के लिए, एंड वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स। थैंक यू।